आज हम आ गए भाई असलाम बटर चिकन, यहाँ का दिल्ली का सबसे फेमस। लोग दूर दूर से आते हैं यहाँ पे खाने। ये देखो, और ये देखो भाई, ये मेन चीज है भाई। ये भाई कबाब में भी बटर देखो भाई। ये देखो भाई, अब देखना क्या जोरदार बनेगा। उसमें फिर मसाला और ये क्रीम है। अरे भाई साहब, एक नंबर भाई, एक नंबर।